हेलो दोस्तों, आज माँ ने मस्त बनाया पोहा, जो मेरा फेवरेट है नाश्ता। आज उन्होंने ले ली थी सारी इंग्रेडिएंट, जिसमें गोभी गाजर सब्जी ली उन्होंने, जिससे कि जल्दी पक जाए। अब उन्होंने कढ़ाई ली है, इसमें मस्त सा डाला है तेल। बस तेल के बिना इंडियन की कोई चीज़ बनती है नहीं बनती। इसमें उन्होंने डाली मूंगफली और इसको बढ़िया से वो भून लेंगे। इसके बाद इसमें डाल दीजिए सरसों के दाने। आज आप सीख लो ये डिश बनाना, माँ के हाथ का बहुत ही स्वाद बनता है। इसमें डाले उन्होंने कड़ी पत्ते, इसमें डाली उन्होंने प्याज। बहुत ध्यान से देखना आप ये डिश, जब भी मज़ा आएगा आपको खाने में। पोहा बहुत खाए होंगे, पर ऐसा अगर आपने पोहा बना लिया एग्जैक्टली सेम, तो आप मेरा नाम लेके नहीं थकोगे। अब ये उन्होंने सारी चीज़ें भून ली है जो मैंने डाला था। अब ये डाल दिए जी गोभी गाजर घिसके, जो मटर है और मूंगफली जो भुनी हुई थी वो भी डालेंगे। और ये डल गई जी आपकी मूंगफली भुनी हुई। और अब इसमें गई है हल्दी, और इसमें गया नमक, ये गई थोड़ी सी जी चीनी, ये गया जी थोड़ा सा नींबू, और ये मस्त